कववे की चाहत एक प्रेर्णो दायत कहानी एक कववा जब जब मोरो को देखता मन में कहता भगवान ने मोरो को कितना सुन्दर रूप दिया है यदि मैं भी एसा रूप पाता तो कितना मसा आता एक दिन कववे ने जंगल के मोरों के बहुत से पर बिखरे पड़े देखी वो प्रसंद होका कहने लगा वो भगवान बेडी कृबा की आपने जो मेरी पुगा सुनली मैं अभी इन परों से अच्छा खासा मोर बन जाता हूँ कववे ने मोरों के पर अपने पर के आसपास लगा दिया अपना नया रूप देखक वो बोला अब मैं मोरों से भी सुन्द हो गया हूँ वो बेड़े अभिमान के साथ मोरों के सामने पहुचा उसे देखते ही मोरों ने टहा का लगाया एक मोर ने कहा जरा देख इस दुष्ट कववे को यह हमारे भेके हुए पर लगा कर मोर बेड़ने चला है इसे छोडो मत मारो मारो यह सुन्ते ही सभी मोर कववे पर धूट पड़े और मा मा कर उसे अधमरा कर दिया कवव भागा भागा अन्य कवव के पास जाकर मोरों की शिकायद करने लगा एक बुजर्ग कवव बोला सुन्ते हो इस अधम की बाते यह हमारा उभास करता धा और मोर बनना चाहता धा मोरों से पिड़ने के बाद इसे अपनी याद आई इसे इतना भी दा नहीं की जो प्राणी अपनी जादी से संदुष्ट नहीं रहता वो हर जग अपमान पाता है मारो इसे मारो इतना सुनते ही सभी कवों ने मिलकर उसकी अच्छी महमत की इश्वर ने हमें जिस रूब में बनाया है उसी में हमें संदुष्ट रहना चाहिए